मैं पाकिस्तान का प्रीमियम फास्ट बॉलर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आई एम अ प्रीमियम फास्ट बॉलर ऑफ पाकिस्तान। आई एम अ प्रॉपर ऑलराउंडर। दावे सुन लो इस बंदे के, परफॉर्मेंस देख लो इस बंदे की। एक टके की परफॉर्मेंस नहीं है इसकी। इसको कोई बॉलिंग नहीं करवानी आती। अबे साले, ये एक टके का बॉलर नहीं है। इसने जोर लगाना है। अगर इन स्विंगर हो गया तो हो गया अल्लाह तवक्कल, आउट स्विंगर हो गया तो हो गया अल्लाह तवक्कल। इसको कोई स्किल्स नहीं आती, इसको बॉल नहीं करनी आती। अगर इसको करनी आती होती बॉल तो अगर आज इसको 2 सिक्स पड़े थे तो ये इन स्विंगर मारता। इसने इन स्विंगर नहीं मारा, ये आउट स्विंगर खुद ही हो रहा था। ये नहीं था कर रहा, बॉल फेंकी ठीक है बाहर जा रही है, उसने उठा के बाहर फेंक दिया। तो रुको जरा, सबर करो। ये बंदा कितने सालों से पाकिस्तान को अकेला मैच हरवाते आ रहा है। हारिस रऊफ, शहनशाह अफरीदी, शादाब खान, ये तीनों बंदे मैच हरवाते आ रहे हैं। और नाम लगता था बाबर आजम का। जी बाबर आजम ने मैच हरवा दिया। बाबर आजम तुम लोगों को रन्स करके देता था, नीचे से तुम्हारे पास हार्ड हिटर कोई नहीं, तो मुद्दा पड़ गया बाबर आजम पे। वो आउट हुआ बाबर आजम, नीचे से लाइनें लग गई। ठीक है, अभी जो हार्ड हिटर खिलाए भी हैं उनका भी अल्लाह ही हाफिज़ है, पता नहीं कौन से हार्ड हिटर खिला लिए हमने। वो मोहम्मद हारिस है, उसको बिल्कुल अकल नहीं है। उसके भी बयान सुन ले। जब जी मेरा दिमाग घूम जाता है फिर नहीं मैं देखता सामने रबाडा है या सामने डेल स्टेन है। तुम्हारे अंदर दिमाग है? अगर दिमाग होता तो जिस मैच में 90 पे सारी टीम आउट हुई है तो उस तरह की बैटिंग ना तुम करते। इतनी बाउंसी विकेट है और बॉल इतना हिल रहा है, तुम बॉल बैट घुमाई जा रहे हो। 2-3 ओवर सबर कर लो, 15-20 रन बन जाएंगे 3 ओवर में, कोई मसला नहीं। विकेट पास होगा तो आगे रन खुद बन जाएंगे। वो सारा मैच खराब कर दिया। जो आ रहा है घुमा रहा है, जो आ रहा है घुमा रहा है। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं? आज के मैच में भी यही हो रहा था। हसन नवाज को देख लें, कौन सा ये आपने यंग टैलेंट डाल लिया। ये यंग टैलेंट है। पाकिस्तान की क्रिकेट मैं आपको बता रहा हूँ खत्म हो चुकी है। पाकिस्तान क्रिकेट का हाल हॉकी वाला होना है, किसी बंदे ने नहीं देखना इनको। ये जो हारिस रऊफ साहब आप बयान दे रहे हैं ना कि पाकिस्तान के लोग इंतजार करते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम हार जाए, पागल बैठे हुए हैं लोग कि सुबह अपना 6 बजे 7 बजे उठ के मैच देख रहे हैं और इसलिए देख रहे हैं कि पाकिस्तान हार जाए। शर्म नहीं आती तुम लोगों को? परफॉर्मेंस देनी नहीं है और जो मुंह में आना बकवास कर देनी है। इस तरह की परफॉर्मेंस देती हैं टीमें। सारी दुनिया तुम लोगों को ट्रोल कर रही है, तुम लोगों को तो शर्म आती नहीं। हम इधर बैठे तुम लोगों को सपोर्ट करते हैं तो लोग हमें बातें करते हैं कि ये टीम है तुम लोगों की। मोहल्ला क्रिकेट खेलते हो तुम लोग, इस तरह की क्रिकेट खेलते हैं। वो इंडिया वालों ने जीना हराम किया हुआ तुम लोगों का और सारे पाकिस्तान का, और तुम लोगों को शर्म आ ही नहीं रही कि न्यूजीलैंड की टीम से हारी जा रहे हो। ये वही न्यूजीलैंड है जिसके खिलाफ इमरान खान खेलता नहीं था, कि वो कहता था कि मैं इसको टीम ही नहीं समझता, मैं क्यों खेलूं न्यूजीलैंड के खिलाफ, ये कोई टीम है?